दोस्तों, आज मैं आपको लेकर चलूंगा उत्तराखंड की सबसे सुनसान और रोमांचक सड़कों पर, जहां हर मोड़ पर खतरा है और हर मोड़ पर जन्नत। अगर आप भीड़ से दूर खामोशी में सफर करना चाहते हैं, अगर आप ऐसी सड़क पर चलना चाहते हैं जहां सिर्फ पहाड़ हों, बादल हों, सुनसान सड़कें हों और आप हों, तो आपको एक बार नीति वैली जरूर जाना चाहिए। और आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दूंगा कि इस रोड ट्रिप को कैसे प्लान करें, कहां से निकलें, कहां रुकें और कैसे आराम से 2 दिन में नीति वैली पहुंचें। क्योंकि ये सफ़र मैंने खुद एक छोटी सी स्कूटी पर किया है और अब वही अनुभव आपके साथ साझा कर रहा हूँ।